ओके, वेलकम बैक गाइस। सो आज हम बनाने वाले हैं i5 का 12 जनरेशन, जहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं i5 का 12 जनरेशन 12600K, जो कि आता है 10 कोर 16 थ्रेड के साथ, जिसकी बेस वेरिएंट है 2.8 गीगाहर्ट्ज और ये जाता है 4.90 गीगाहर्ट्ज तक के। ओके गाइस, सो हमारे पास है प्राइम का Z690 PD4, D4 मतलब DDR4 है, और ये आता है 3 ईयर वारंटी के साथ, और इसके अंदर 5.0 PCI स्लॉट मिल जाता है। करते इसे ओपन, तो ये रही इसकी सील, और ये हमने कर लिया ओपन। इसे ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ से इसे जल्दी से ओपन करना पड़ता है, और यहाँ पे हमारा है मेन बोर्ड। बोर्ड के अंदर आपको मिल जाते हैं 4 रैम स्लॉट और 4 आपको PCI स्लॉट मिलते हैं, जिसके अंदर आप ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हो। और यहाँ पे आपको नीचे मिलता है, ये है NVMe के लिए PCI 4.0 M2, और यहाँ पे जो है और अदर स्लॉट मिल जाते हैं आपको। PCI के 3 स्लॉट मिलते हैं, जहाँ पे आप और SSD एनवेट कर सकते हो। 4 SSD 4 हार्ड डिस्क के लिए 4 SATA पोर्ट दिए है, चाहे हार्ड डिस्क कनेक्ट करो या SATA SSD कनेक्ट करो। और यहाँ पे पावर कनेक्टर दिया हुआ है। साथ ही आप इधर देखोगे तो यहाँ पे USB कनेक्टर और ऑडियो कनेक्टर वगैरह सब दिए हुए। फ्रंट से देख लेते हैं इसे। तो फ्रंट में आपको मिल जाता है यहाँ पे PS2 पोर्ट, PS2 माउस, कीबोर्ड माउस के लिए जो अभी भी चल रहे हैं, और 4 जो आपको मिल जाते हैं, 2 3.0 के USB पोर्ट, एक लैन पोर्ट, और 3 अलग अलग पोर्ट मिलते हैं आपको ऑडियो के लिए, ऑडियो इनपुट और ऑडियो आउटपुट के लिए, माइक्स वगैरह के लिए, और 4 USB पोर्ट, 5 USB पोर्ट आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे एक HDMI पोर्ट भी मिलता है, एक डिस्प्ले पोर्ट भी मिल जाता है आपको, और यहाँ पे मेन जो है प्रोसेसर लगेंगे। बाकी सब हीटसिंक से कवर है ये। ओके, तो बोर्ड के नीचे हम देख लेते हैं कि बोर्ड के नीचे हमें ऐसा मिलता है। सो यहाँ पे आपको तो कुछ नहीं मिलता है। नीचे अगर देखेंगे आप तो 2 SATA केबल मिलती है, और यहाँ पे आपको इसका जो है शील्ड मिलती है, कवर शील्ड, और बुकलेट वगैरह, जिसके अंदर मैनुअल्स है, आप पढ़ सकते हो। और CD है इसके लिए, ड्राइवर्स के लिए, जो कि बेकार है, कोई काम की नहीं आती है। उसके साथ साथ आपको मिलते हैं NVMe के नट, एक नट और एक उसका कनेक्टर। ओके गाइस, सो दूसरा हमारा थर्ड कंपार्टमेंट है XPG की गेमिंग 3D 3.0, और ये आती है डाटा की तरफ से 16 GB 32 मेगाहर्ट्ज की। और इसे करते ओपन करने के बाद हमें मिलती है, ये नॉन RGB है, लगती है RGB जैसी, लेकिन नॉन RGB DDR4 रैम है ये। ओके, तो हमारा चौथा कंपार्टमेंट जो है मास्टर लिक्विड कूलर ML240L V2 RGB, जो कि 12 जनरेशन को सपोर्ट करता है। और करते इसे ओपन। ओके, तो ये है ब्लैक वर्जन में, इसमें एक वाइट वर्जन भी आता है। और ये हमारा रेडिएटर और CPU कूलिंग के लिए, लिक्विड कूलर के लिए जो CPU पे लगेगा, ये वाला कंपार्टमेंट है। इसके साथ ही आता है, यहाँ पे सील रहती है, इसे निकाल कर ही आपको CPU पे लगाना पड़ता है। और यहाँ पे 2 RGB फैन मिलते हैं कूलर मास्टर की तरफ से। बाकी जो है इसकी एक्सेसरीज वगैरह है, सो इसे लगाते वक्त चेक कर लेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम बोर्ड के ऊपर सारी चीज़ें अटैच कर लेंगे। तो प्रोसेसर हमने ओपन नहीं करे थे, तो उसे भी ओपन कर लेते हैं। यहाँ से प्रोसेसर मिलता है, इसके साथ कोई फ़ैन आता नहीं है। मैनुअल मिलता है आपको, और एक स्टिकर मिलता है जो कि Core i5 लिखा हुआ है। ओके, सेकंड इसके अंदर मिलता है बहुत ही चीप तरीके से प्रोसेसर,
और यहाँ पे है आपका कोर i5, काफ़ी बड़ा प्रोसेसर दिया हुआ है अभी का इसमें, कोर i5 12 जनरेशन। प्रोसेसर को प्रॉपर लगाइए ताकि इसका एरो मैच होना चाहिए इसके एरो से। यहाँ पे एरो है, यहाँ पे कटा हुआ, और यहाँ पे भी इसका एरो है, तो इसको प्रॉपर मैच करना पड़ेगा आपको। इसको हिलाकर भी देख सकते हो आप बाकी के, और इसे इस तरीके से रख दीजिए, ये अपने आप निकल जाएंगे। प्रोसेसर ओके, सॉरी, कटिंग यहाँ है, बहुत ही हल्की सी कटिंग दी हुई है इसकी, तो बहुत सोच समझ के कभी भी प्रोसेसर लगाइए इसके अंदर, और ऐसा हिलाकर देख लीजिए ताकि हिलना नहीं चाहिए, और आराम से इसने फिट हो जाने को होना। ओके, तो ये हो चुका है हमारा प्रोसेसर फिट। इसके बाद जो हम लगाएंगे वो है रैम, एडाटा की HPG गेमिंग रैम। आप कोई भी स्लॉट में लगा सकते हैं, क्योंकि मैं अभी सिंगल रैम ही लगा रहा हूँ 16 GB की। इस तरीके से लगता है, एक तरफ का खुलता है ये, एक तरफ बंद रहता है। मैच करिए, खांचे पूरे मैच होने चाहिए। उसके बाद आप इसे आराम से इस तरीके से, आवाज़ आती है खटके की, तो इसका मतलब ये रैम लग चुकी है। ओके, तो हम जो हमारा अब जो कंपार्टमेंट लगाने जा रहे हैं वो है क्रूशियल की तरफ से P3 Plus 4.0 की NVMe, और ये है 500 GB की NVMe। ये इसका PCI स्लॉट है जहाँ पे हम 4.0 NVMe लगाने वाले हैं। ये जो नट है ये अलग नहीं होते, यहाँ पे जो दिया हुआ है इसके लिए सिंक दिया हुआ है, हीट सिंक, तो आप इसे, यानी कूलिंग्स आराम से होंगी इसकी, ज़्यादा हीटअप नहीं होंगी, यही तो असूस का कमाल है। तो ये रही हमारी NVMe, पहले देख लेते हैं हम किस तरीके से बैठेगी। ओके, बन गया ना। ये तो ये दो नट आए हुए हैं बोर्ड के साथ, एक जो कनेक्टर इसके ऊपर लगेगा, यहाँ पे बहुत आराम से लगाइए। बहुत ही छोटे छोटे आते हैं कंपार्टमेंट ये, और यहाँ पे NVMe लगेंगी, इसके ऊपर जो है ये नट लगेगा। ओके, ये नट अब इसके अंदर लगेगा जो कि आपके बोर्ड के साथ आते हैं। ओके, तो फिट आपकी NVMe लग चुकी है। पहले इसे चेक कर लीजिए कि हल रही है या किस तरीके से, तो एकदम फिट लग चुकी है ये। ओके, तो इसके बाद लगाएंगे हमारा हीट सिंक की पट्टी, तो आराम से इसे प्रॉपर मैच करके लगा दीजिए। ओके, तो ये NVMe आपकी फिट हो चुकी है। ओके, तो अब हम असेंबल करेंगे हमारा लिक्विड कूलर। सो पहले आप चेक कर लीजिए कि किस तरीके से आप ये लगेगा। तो पहले फ़ैन चेक कर लीजिए कि उल्टा है क्या सीधा है। तो इस तरीके से फ़ैन सीधा है ताकि जो हवा है जो बाहर की तरफ फेंके। सेकंड फ़ैन भी ऐसे ही लगाना है, और नीचे की तरफ अगर आपके हिसाब से आपको चेक करना है कि किस तरीके से आपका लगेगा ये।
ओके, तो इस तरीके से मुझे लगाना पड़ रहा है। ओके, तो कूलर मास्टर के साथ आपको आते हैं इस तरीके के 8 नट, जो कि 4 जगह पे लगेंगे, चारों उस पे। तो इसे लगाते हैं अब। ओके गाइस, तो ये हो चुके हमारे फैन फिट। तो आपको डिटेल में मालूम पड़ चुका है कि फैन किस तरीके से आप फिट करोगे। ओके गाइस, तो यहाँ पे आते हैं 2 मदरबोर्ड के लिए बैक पैनल, जो कि अलग अलग लगते हैं, जो कि 10 जनरेशन और 12 जनरेशन के अलग अलग सपोर्ट करते हैं। तो चेक कर लेते हैं हमारे लिए कौन सा बेटर है। ओके, तो ये हमारा लिए सही है। यहाँ पे आता है इसको बैक पैनल के लिए चिपकाने के लिए, मदरबोर्ड को ये चिपक जाता है, तो इसे पहले निकाल लेंगे और इस तरीके से इसे बैक पैनल में लगा देना है। ओके, सो अब हमें इंस्टॉल करना है इसे प्रोसेसर के ऊपर। तो पहले लिक्विड कूलर हम हीट सिंक लगाएंगे। हीट सिंक जो कूलर मास्टर का हीट सिंक आता है, जो कि बहुत ही अच्छा लिक्विड है। आप इसे बीच में लगा दो। तो अब इसकी निकालेंगे हम पन्नी। पन्नी के नीचे आपको इस तरीके से कॉपर मिलता है और यहाँ पे हमें इसके कनेक्टर लगाने हैं, जो कि प्रॉपर लगने चाहिए, क्योंकि इसके अंदर AMD भी आता है और इंटेल भी आता है। सो इसे इस तरीके से ऊपर लगाना है। यहाँ पे आपको इसकी कटिंग दिख जाती है, खांचा दिख जाता है कटिंग का, और यहाँ पर भी आपको एक खांचा दिखेगा कटिंग का। तो एग्जैक्ट इसे मैच करते हुए आपको इसे लगा देना है। बॉक्स के अंदर आपको इस तरीके के 4 स्क्रू मिलते हैं। चारों स्क्रू जो है आपको नीचे की तरफ से लगाने हैं। कुछ लोग ऊपर की तरफ से लगाते हैं, तो ये गलत है। इसे नीचे की तरफ से ही आपको फिट करना पड़ेगा। ओके गाइस, सो ये आते हैं LGA 2011 करके इंटेल के नट। तो ये नटों को पूरा बाहर निकाल लेना है। पहले ये नट मदरबोर्ड पे लगाने हैं।
गाइस सो हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं एंटी स्पोर्ट का गेमिंग कैबिनेट। सो कैबिनेट सेकंड है और बाकी सारे कंपोनेंट हमारे नवे हैं। और इसके साथ साथ जो एस लगाया जा रहा है 500 वॉट का एस है और वो भी सेकंड एस ही लगाया जा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी इसके अंदर इंस्टॉल था। कस्टमर का कहना था कि मुझे मशीन ऐसी ही बना कर दे दो। तो यहाँ पे इसका ये श्राउड का कैबिनेट का पट्टी, ओके तो हमने यहाँ कैबिनेट की पट्टी इसके साथ अटैच कर दी है। सो अब इसका मदरबोर्ड हमें लगाना है। मदरबोर्ड बहुत आराम से लगाएंगे, सारे केबल्स लगाने पड़ेंगे इसके। ओके गाइस सो अब यहाँ से हम मदरबोर्ड को फिट करेंगे। पूरा एक फैन खोलना पड़ा हमें, सो इसे प्रॉपर फिट करना है। ओके तो ये हो चुका है फिट। अब इसके नट्स वगैरह लगा देते हैं। ओके गाइस सो हमारा जो कूलर मास्टर का लिक्विड कूलर है यहाँ नहीं लग पाया क्योंकि कैबिनेट उस लायक नहीं है, तो इसे फ्रंट में लगाना पड़ रहा है। तो फ्रंट में यहाँ पे हमें इसे अटैच करना पड़ेगा। दिख रहा है।
ओके गाइस, सो मुझे नट बदलना पड़ा, ये चौखुट नट लगाना पड़ा इसकी जगह पे, छोटे नट की जगह। ये जो नट लगाए थे हमने पहले, इसकी जगह पे इस तरीके के नट लगाने पड़े हैं। सो कभी कभी मसला आ जाता है तो आप इसे सॉल्व कर लेना। ओके, ओके, तो हमारा पूरा कंपार्टमेंट हो चुका है रेडी, और इसके RGB अब कनेक्ट करने हैं। यहाँ पे हमने लिक्विड कूलर का CPU का थ्रेडर लगा लिया है और फैंस वगैरह प्रॉपर लगे हुए हैं। सो आगे बढ़ते हैं इसके। ओके गाइस, सो ये है RGB हेडर की पिन, और इसके साथ साथ इसके RGB हेडर है। ये हेडर जो है ये बोर्ड में लगेगा, और ये बाकी जो है पिन से कनेक्ट होगा। 2 फैन के पिन से कनेक्ट होगा, और एक जो है अपना CPU के ऊपर जो लगा हुआ है कूलर, उसके अंदर ये कनेक्ट होगा। सो पहले ये कनेक्ट कर लेते हैं। सो इसके देखिए एरो दोनों मैच होने चाहिए, एक एरो इधर से और एक एरो इधर से, जब ये पिन के अंदर लग जाता है। ये सेकंड में लगेगा। ओके, सो ये तीसरा हमारा CPU का, तो इसको दोनों एरो मैच होकर इसे अटैच कर दिए हमने। और ये है पावर के लिए, जो कि फैन में लगेंगे, मदरबोर्ड के फैन के इसमें लगेगा, और यहाँ पर इसके भी 2 फैन के लिए दिए हुए हैं। सो ये 2 फैन को एक इसमें मदरबोर्ड में लगने के लिए कनेक्टर है, 2-in-1 कनेक्टर। सो ये दोनों फैन जो हमारे रेडिएटर से आ रहे हैं, तो इसके अंदर अटैच कर देंगे इस तरीके से। दोनों ये अटैच हो गए। अब इसे जो है हम मदरबोर्ड के इसमें लगाना है हमें। यहाँ पे देखिए एकदम अंदर की तरफ यहाँ पे जो है ASUS के दोनों हेडर है, एक पंप का हेडर और एक फैन का हेडर, दोनों हेडर दिए हुए हैं। तो AI पंप का पहले हम लगा लेते हैं, और साथ ही में फैन का भी लगा लेंगे। यहाँ पे 4 पिन और 3 पिन दोनों आते हैं, तो ऐसा कोई कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है, दोनों भी एक साथ ही लग जाते हैं। तो CPU ऑप्टेंड के अंदर आपको ये लगाना पड़ेगा, और CPU फैन के अंदर AI कूलर का लगाना पड़ेगा। तो दोनों अटैच हो चुके हैं। तो अब इसे अटैच करने के बाद जो है
यहाँ पे RGB मिलता है हमें। ये RGB हेडर आपको मदरबोर्ड में लगाना पड़ता है। सो यहाँ पे से सिंगल जो RGB निकल रहा है, यहाँ पे 2 हेडर दिए हुए हैं, एक 2.1 और एक इस तरीके से। तो हमारे पास 4 पिन का है, तो 4 पिन का हम सीधा 4 पिन में इसे अटैच कर देंगे। तो ये आराम से खट से आवाज़ होके अटैच हो जाता है। सो ये हमारा लिक्विड कूलर हो चुका है इंस्टॉल। किस तरीके से इंस्टॉल करें आपको पूरी डिटेल में मालूम हो चुका है। सो अब नेक्स्ट कंपार्टमेंट देखते हैं। ओके गाइस, सो जो कंपार्टमेंट मैंने बताया नहीं था वो है टफ गेमिंग का GeForce का 1650 1650 OC वर्जन। इसमें OC वर्जन ही लीजिए और इसके अंदर ही आपको मज़ा आएगा। ये है DDR6 और रनिंग शेयर DDR डायरेक्ट X12 पे रन करता है। और OC एडिशन के अलावा दूसरा इसका एडिशन जो है उसके अंदर ऐसा परफॉर्मेंस आपको नहीं मिलेगा। थोड़ा पैसा खर्चा करके OC एडिशन ही लीजिए, बाकी सब सस्ते मिलेंगे लेकिन परफॉर्मेंस आपको 0 मिलेगा। सो करते हैं इसे अनबॉक्स। तो ये रही इसकी सील, तो हमने डायरेक्ट इसे कट कर लिया है और यहाँ से भी कट कर लेते हैं। ओके, ये कंपार्टमेंट हमारा चूज हो रहा था इसलिए बाद में ही लेना पड़ा। सो यहाँ पे सबसे पहले जो आ रहा है हमारा ग्राफिक्स कार्ड। तो सबसे पहले ग्राफिक्स कार्ड की सील चेक कर लीजिएगा और यहाँ पे जो सील मिलती है इसे भी चेक कर लीजिए। आराम से इसे निकाल लीजिए और यहाँ पे आपको नीचे मिलता है ग्राफिक्स कार्ड इस तरीके से। सो यहाँ से इसकी पन्नी निकालेंगे हम। पन्नी इसलिए निकाल लीजिए कि ताकि हीटअप ना हो ये ज़्यादा। पन्नी इसलिए रहती है कि स्क्रैचेस वगैरह ना लगे ग्राफिक्स कार्ड पे। तो बहुत ही कूल ग्राफिक्स आता है। टफ गेमिंग का ग्राफिक्स कार्ड है ASUS का। और टफ गेमिंग के प्रोडक्ट्स जो है बहुत अच्छे होते हैं गेमिंग के लिए। तो यहाँ पे इसकी सील भी लगी हुई है, सील भी चेक कर लीजिए आप कि अगर सील है या नहीं है। सील नहीं है इसका मतलब ग्राफिक्स कार्ड खुला है, इसका मतलब अब ये सील है, इसका मतलब ये है कि ग्राफिक्स कार्ड नहीं खुला है। तो यहाँ पे आपको पैनल्स वगैरह मिल जाते हैं। यहाँ पे आप नीचे देखोगे तो DVI पोर्ट और इसके साथ ही आपको मिलता है डिस्प्ले पोर्ट और इसके ऊपर मिलता है आपको, सॉरी ये डिस्प्ले पोर्ट है, ये HDMI पोर्ट है। सो ड्यूल फैन के साथ ये आपको ग्राफिक्स कार्ड मिल जाता है। तो करते इसे इंस्टॉल। क्या इतना महंगा ग्राफिक्स कार्ड लगा तो कुछ तो बोलो।
ओके गाइस, सो हमारा पूरा कंपार्टमेंट हो चुका है रेडी।